क्या होंडा पे हम पहले की तरह आंख बंद करके विश्वास कर सकते हैं कि भाई होंडा है तो डेफिनेटली क्वालिटी बहुत अच्छी मिलने वाली है। मैं भी आज तक करता आ रहा था, लेकिन आज मैं इसको भी उसी कैटेगरी में डालने जा रहा हूं जो बाकी कंपनियां करती है। कॉस्ट कटिंग करो, फीचर दो, लेकिन क्वालिटी के मामले में बिल्कुल डिक्रीज करते चले जाओ। यहाँ मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि भाई हमारी बाइक का इंजन ऑयल लीक करने लग गया है इंजन हेड के ऊपर से, और बाइक चली है हमारी सिर्फ और सिर्फ 8,388 किलोमीटर। मतलब इतना सा चलने में 6 महीने के अंदर बाइक का इंजन ऑयल लीक करने लग गया है, वो भी होंडा का। तो भाई डेफिनेटली ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। आप लोग भी अगर बाइक लो, कोई भी लो, तो यार थोड़ा सोच समझ के लिया करो, बिकॉज आजकल लगभग सभी कंपनियां इस तरीके से कॉस्ट कटिंग करके कस्टमर्स को बेवकूफ़ बनाने लग गई है।